यार बाबू भैया जल्दी चलो यहाँ से भागो, ये मोटी कब का देख लेगी यार। फाइनली हम लोग भागने में सफल रहे। यार रामू श्यामू रुक जाओ यार, ये तो संकेत की घड़ी है जिसमें कि मोटी अकेली होगी यहाँ बारिश में। लेकिन यार हमें क्या, हमें तो पार्टी करने से मतलब है दोस्तों। यार क्या ही मस्त मूवी है यार, हंसी आ रही है मुझे यार। यार कितनी मस्त मूवी है, आज तो मजा ही आ गया यार देखने में सच में। अरे कल्लू बेटा ये क्या कर रहा है, साले बाप भी है बगल में। साले रुक मैं बताता हूँ अब। यार कल्लू बेटा क्या ही मस्त मूवी है यार, सच में मजा आ रहा है। बाप से पंगा पार्ट 2 के लिए जल्दी से बताओ 5+5 कितना होता है।